स्वास्थ्य बहुत जरूरी है, और उससे भी बड़ी बात है स्वाभिमान बहुत जरूरी है। स्वास्थ्य, स्वाभिमान और सच्चाई। सच्चाई के साथ जियोगे, अपनी नज़रों में आपकी इज्जत बनी रहेगी। स्वस्थ शरीर के साथ जियोगे तो आपको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और स्वाभिमान के साथ जियोगे तो नज़रें उठा के जियोगे। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, मस्त रहें और बिंदास रहें, क्योंकि लाइफ दोबारा नहीं मिलेगी। जो है इसी को जीना है, भरपूर जीना है।